तो S1 साउंड कैसे हो रहा था कि जब आपका आर्ट्रियम से ब्लड क्या किस में आ रहा था, वेंट्रिकल्स में। वेंट्रिकल्स में जब पूरा फुलफिल हो जा रहा था तब वेंट्रिकल्स का प्रेशर है जो इंक्रीज, जब इसका प्रेशर इंक्रीज हो रहा था तब ये क्या आपका ये भी वाल्व है वो क्या क्लोज हो रहा था, तो उसमें आपका क्या S1 साउंड सुनाई दे रहा था, मतलब लब। ठीक है, अब हम लोग देखेंगे S2 साउंड कि S2 साउंड डब कि क्या होता है S2 साउंड। ठीक है, वो कैसे रिलीज हमारा हार्ट में कैसे होता है उसका। जब आपका ये इसमें वेंट्रिकल्स में आपका ब्लड फुलफिल हो रहा था, ठीक, आपका ये भी वाल्व क्या हो गया था यहाँ पे क्लोज हो गया था। जब यहाँ पे प्रेशर इंक्रीज किया तो आपको ये कौन सा वाल्व है, पल्मोनरी वाल्व। ये है पल्मोनरी वाल्व, ये है आपका एरोटिक वाल्व। ये आपका ब्लड जब यहाँ पे प्रेशर इंक्रीज करेगा वेंट्रिकल्स में तो आपका ये क्या, ये दोनों वाल्व कौन सा वाल्व बोले थे, सेमीलुनर वाल्व बोले थे। जब आपका पल्मोनरी वाल्व में और एरोटिक वाल्व में, ठीक है, ओपन होगा तो उस वाल्व को क्या बोलेंगे, सेमीलुनर वाल्व। ठीक, जब यहाँ पे ये पल्मोनरी वाल्व आपका ओपन हो गया तो ये पल्मोनरी आर्टरी है, ये आपका एरोटिक आर्टरी। ठीक, इसमें आपका क्या ब्लड है वो फ्लो हो रहा है, हमारा बॉडी की तरफ वो ब्लड आ रहा है। ठीक, जब इसमें आपका यहां से ब्लड जब रिलीज हो जाए, मान लो कि ये डैम है, ठीक, ये डैम है, जब यहाँ पे पानी आपका स्टॉक है, ठीक, जब ये पानी जब यहां से डैम खुलता है तो क्या प्रेशर ज्यादा होता है। ठीक है, उसी तरह से ये हमारा हार्ट में वेंट्रिकल्स में ब्लड पूरा फुलफिल था, यहां से आपका वाल्व ओपन हुआ, कौन सा वाल्व, सेमीलुनर वाल्व, यहाँ पे क्या हुआ ओपन हुआ। ठीक, तो जब आपका पल्मोनरी आर्टरी जब इसको और एरोटिक आर्टरी ब्लड कैरी करेगा तो पल्मोनरी आर्टरी में क्या प्रेशर ज्यादा रहेगा, प्रेशर क्या रहेगा इंक्रीज, प्रेशर ज्यादा रहेगा। जब यहाँ पे प्रेशर जब ज्यादा आपका पल्मोनरी आर्टरी में जब प्रेशर ज्यादा होगा तो ये बैक फ्लो में आपका ये प्रेशर लगाएगा। ठीक है, जो आपका यहाँ पे पल्मोनरी वाल्व जो ओपन हुआ था इसका प्रेशर से क्या हो जाएगा, क्लोज हो जाएगा। जब यहाँ पे पल्मोनरी वाल्व और एरोटिक वाल्व दोनों अगर क्लोज हो जाए तो उस कंडीशन में कौन सा साउंड सुनाई देता है, S2 साउंड। ठीक है, आपका वेंट्रिकल्स में ब्लड पूरा फुलफिल था, ठीक है, आपका एवी नोड क्लोज था तो यहाँ पे प्रेशर इंक्रीज हुआ। ठीक, प्रेशर इंक्रीज होने के कारण आपका सेमिलुनर वाल्व ओपन हुआ। ठीक, सेमिलुनर वाल्व ओपन हुआ तो पल्मोनरी वाल्व है इस ब्लड को कैरी किया। ठीक, पल्मोनरी आर्टरी में और एरोटिक आर्टरी में आपका प्रेशर इंक्रीज था, प्रेशर इंक्रीज होने के कारण इसका जो प्रेशर था वो बैकवर्ड डायरेक्शन में लगा। ठीक, बैकवर्ड डायरेक्शन में लगने के कारण जो आपका पल्मोनरी वाल्व था क्या हो गया, क्लोज हो गया। ठीक, जब आपका पल्मोनरी वाल्व और एरोटिक वाल्व ये दोनों अगर क्लोज हो जाए तो उस कंडीशन में आपका क्या सुना देता है, S2 साउंड। S2 साउंड का मतलब होता है डब। S2 साउंड का सिंबल क्या हुआ, डब। ठीक है, फिर यहां पे स्टेप बाय स्टेप देखते हैं। आपका ये भी आर्ट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व जब क्लोज हुआ तो आपका प्रेशर इंक्रीज हुआ था किसमें, वेंट्रिकल्स में। वेंट्रिकल्स में प्रेशर इंक्रीज होने के कारण सेमिलुनर वाल्व ओपन हुआ। सेमिलुनर वाल्व ओपन हुआ तो ब्लड फ्लो इन पल्मोनरी आर्टरी और एरोटिक आर्टरी, पल्मोनरी आर्टरी और एरोटिक आर्टरी के द्वारा ब्लड फ्लो हुआ। जब इसमें पल्मोनरी आर्टरी और एरोटिक आर्टरी ब्लड कैरी किया तो यहाँ पे क्या प्रेशर आपका इंक्रीज। जब प्रेशर आपका इंक्रीज, प्रेशर बढ़ गया तो आपका सेमिलुनर वाल्व है वो क्लोज हो गया। जब आपका सेमिलुनर वाल्व क्लोज होता है तो वहां पर आपका S2 साउंड सुना देता है डब। ठीक है, फिर यहाँ पे देखेंगे आपका ये डायस्टोलिक था, ये सिस्टोलिक था। ठीक, यहाँ पे S1 साउंड में क्या हो रहा था कि इंड ऑफ डायस्टोलिक और प्री सिस्टोलिक आपको सिस्टोलिक हो रहा था। अब यहाँ पे देखेंगे सिस्टोलिक जब प्री सिस्टोलिक हुआ था तो यहाँ पे इंड ऑफ सिस्टोलिक होगा। ठीक है, अब प्री सिस्टोलिक डायस्टोलिक स्टार्ट होगा। ठीक है, तो इसका जब साउंड जब डब होगा तो यहाँ पे इंड ऑफ सिस्टोलिक होगा, इंड सिस्टोलिक, और नीचे डायस्टोलिक, प्री डायस्टोलिक।
ये आपका है H2 सॉल्ट। अब पता चला कि H2 सॉल्ट कैसे रिलीज होता है। ठीक।